ये किसने तोड़ दिया? जोड़ने पड़ेंगे इनके टायर। अब चलो, ट्रैक्टर का कौन सा है? आगे वाला कौन सा आ गया? ये रहा, मिल गया दोस्तों आगे वाला। आगे का टायर हमने लगा दिया, अब पीछे का लगाते हैं। पीछे का कौन सा है? पीछे कौन सा है? ये रहा। इसे उठाओ रे। अब दोस्तों ये भी लगाते हैं, पहले ये लगाएंगे। ये देखो दोस्तों, लगा दिया ना। तो दोस्तों अपना ट्रैक्टर पहले जैसा हो गया है, अब ये चलने भी लगा है। अब चलो थार का लगाते हैं। थार का कौन सा? ये रहा, मिल गया। चलो दोस्तों अपन इनको चला के देखते हैं ट्रैक्टर ट्रॉली को। इसमें फिर से दिक्कत आई गई, इसका आगे का टायर फिर से निकल गया है दोस्तों। चलो जल्दी से लगाते हैं। अब फिर से इसको अच्छे से अच्छा कर दिया है और अब इस ट्रॉली को बांधते और इसको चला देखते हैं। हाथ की पानी करते हैं।